इनका वेट कर रहा था मैं। आज 6 बजने वाला है, देरी से आ रहे हैं ट्यूशन से। ये पापा आज कैसे आएगा? पैदल आएगा, कोई कोई गाड़ी में आएगा, कोई पैदल आएगा। आज बहुत टाइम लगाया तुमने, इतनी देरी क्यों लगाई? आज क्या पढ़ा? बारिश भी आ गई। बादल बरसाई चली। मैं चलाऊंगी आगे स्कूटी। बारिश लगी उधर से। बूंदाबांदी हो रही है। ये है बहुत धीरे धीरे और स्लो स्लो चलना पड़ेगा। पहाड़ों में गाड़ी एकदम आराम से चलाई जाती है क्योंकि भरोसा नहीं रहता है कि ये लेफ्ट लाइट नहीं है। ये देखिए दोस्तों कितना ज़्यादा अखरोट जो है बैक करके कोई गाड़ी कैसे ये देखिए
मोड़ है बहुत ही भयंकर तरीके से हम 2 नंबर का खाएंगे इसको आराम से सारा सब्जी लेके देखिए। तो इस तरीके से जो है मोड़ मिल जाते हैं। अब देखिए रास्ते में पत्थर पड़े हुए हैं, ये पत्थर ऊपर से गिरे, ये सब ऊपर से पत्थर गिरे हुए हैं। फिलहाल बहुत अच्छा व्यू है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। बारिश अभी कम है लेकिन अभी 15 सेकंड में काफी तेज बारिश हो रही है। बहुत सी नदियाँ उफान निकल रही है। सामने का भी कितना ये घर की लौकी है, घरेलू की एक बड़ी हो रहा है। अंदर जाना है वो देखिए काफी जंगल के अंदर। ये 2 ककड़ी, एक और lagi ya masalah lagi banyak sekali. करड़ी का करड़ी Oh apa mana? तो गाइस ये हैं घर के अखरोट, दांती अखरोट हैं ये। सब तो ये रहा हमारी घर की सब्जी। उम्मीद है कि आपके घर में भी सब्जी लगी होगी। बरसात की ये आ रखी है आपकी सब्जी। कैसा लगा आपको?